सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ये थ्रस्ट और द क्रैक। थैंक यू। अभी देखिए, अभी अपनी जगह पे है। सर मेरे को पहले तो स्लिप डिस्क हुआ था, स्लिप डिस्क हुआ 2020 में। ठीक है। तब से मैं स्लिप डिस्क से बहुत परेशान हो रही, काफी दवाई ले ली। 3 साल से करीब, 3 साढ़े 3 साल 3 साल से। फिर मेरे स्लिप डिस्क के बाद में साल भर बाद में सर्वाइकल होने लग गए। सर्वाइकल इतना डेंजर होने लग गया, मतलब मैं बेड पे सो रही हूँ ना तो ऐसा लगता पलट गया, रूम पूरा घूम रहा है, चक्कर आने शुरू हो चक्कर आ रहे, मतलब टॉयलेट पे भी सीट पे बैठता था तो टूट के गिर गई, मैं नीचे गिर गई, ऐसे होता था मेरे। सर पूरा घूम रहा है, पूरा घूम रहा है, बहुत डेंजर स्थिति, मतलब आंखों को मैं इधर से घुमा नहीं सकती, इतना हो रहा था मेरे को सर्वाइकल। फिर ये साल भर से थोड़ा कम है सर्वाइकल, पर डेली ऐसे थोड़ा बहुत होता रहता है। कुछ मेडिसिन इसके लिए ले रहे हैं आप? कुछ ही नहीं ले वर्टाइगो के लिए कोई मेडिसिन नहीं, मेडिसिन नहीं ले रही सर्वाइकल के लिए। तो फिर ये बाबू जब मतलब डिलीवरी हुई ना, तब से मेरे टेलबोन में दर्द होने। प्रेगनेंसी के बाद में क्या होता है, आपके जो स्पाइनल कॉर्ड थे ना वो ऑलरेडी लोड नहीं ले रही थी, फिर उसमें हमने प्रेगनेंसी प्लान किया, डिलीवरी प्लान किया, तो उसमें वो जो वेट बढ़ा ना उस जगह का, पर्टिकुलर उसका लोड और स्ट्रक्चर पे पड़ गया। फिर बाद में जैसे मैं बैठने सिटिंग ज्यादा रही ना, जैसे इसको भी काम रहता बाबू का भी करने। यूएस में क्या होता है, यूएस में एक डोला मेथड है, डोला, जिसको अपन कहते हैं गर्भ धारण संस्कार। अच्छा। अगर अपन बेबी प्लान कर रहे हैं तो उसके साथ में रिहैब एक्सरसाइजेस कंटिन्यू करवाते हैं वो। इंडिया में भी हम लोग अभी उसको थोड़ा सपोर्ट कर रहे हैं, हम लोग ये चीजें करने पे। अच्छा। क्योंकि एक्सरसाइज करने के साथ में हमें डोला के बाद में क्या होता है, मसल्स को भी स्ट्रेंथन कर सकते हैं, तो स्ट्रेंथ करने के बाद में हम बेटर आपको पेन और उससे बचा सकते हैं। अदरवाइज क्या होता है, पेन उस वजह से ज्यादा आएगा कि आपको मसल वीक हो जाएंगे, ये चीज है। तो थोड़ा सा जब भी आप प्रेगनेंसी जैसी चीज प्लान कर रहे हैं तो ध्यान रखें कि लोअर बैक पेन और उसको पहले ही सॉल्व कर ले, ताकि माँ और बच्चे दोनों को। कहाँ पे करे, ऐसा कोई जगह नहीं मिली, मैं कहीं पे गई नहीं, मैं जितना मतलब जहाँ पे सुना वहाँ पे जाके आई, इलाज करवाया। नेट के थ्रू आपको ये चीज का हाँ, ये यहाँ पे पता चला तो हम यहाँ पे बहुत परेशान हो रही हूँ। बेटा नहीं जाता, मेरी जॉब है तो मैं वहाँ पे भी मतलब सीटिंग नहीं कर पाती, रोजीना टैबलेट लेती हूँ मैं, और अभी मेरी ट्रेनिंग थी कोटा तो मैं दोनों टाइम टैबलेट लेती, पेन दवाई लेके आपने काम किया? हाँ, मतलब मेडिकल पर से पेन किलर लेके ऐसे। उसमें भी मेरे के दर्द होता था, ऐसे रिलीफ नहीं मिलता, बस ऐसे सहन कर सकती थी करके बस। बाकी एक आपका टेलबोन का भी इशू है, सर्वाइकल इशू और डिस्क का इशू है। हाँ, तीनों पे हम वर्क करते हैं, एक अलाइनमेंट। अब मेरे से यहाँ पे भी ढंग से बैठा नहीं जा रहा, मैं रिलैक्स नहीं बैठ रही, मतलब ऐसे बैठ रखी हूँ, बाकी वो इस तरह बैठते हैं तो वो टाइट बैठ चुभन आती है, आपको पोजीशन बार बार बदलनी पड़ती है उसमें। ऐसे सोने के बाद में भी मेरे दर्द होता रहता है, अगर काफी ज्यादा हो गया ना तो फिर ऐसे स्ट्रेच करते हैं ना अपन बॉडी को तो दर्द हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, हाँ, ऐसा हो रहा है। ठीक है, आइए आप प्लीज। ठीक है, सबसे पहले हम सर्वाइकल को देख रहे हैं। ये आपका है वर्टिब्रा दोनों तरफ से, ये देखिए, ये दर्द है, ये वाला यहाँ, ये भी देखो, ये देखो, इनमें और इसमें ये ज्यादा दुख रहा है, ये दर्द है। कितना होगा 10 में से ये लगभग? मैं तो 10 ही मानूं, 10 में से 10 दर्द मान रहे हैं। फ्री करेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, अभी दोनों तरफ देखिए, नेक में हल्के हो गई अभी। दोनों पैरों में मिस अलाइनमेंट क्या है, तो यहाँ अपन देखिए राइट और लेफ्ट को जो देख रहे हैं, ये वाला शॉर्टन लेफ्ट लेग है ना, वो आपका छोटा हो रहा है, वो कुछ जर्क लगा है या कुछ भी हुआ है, अलाइनमेंट बिगड़ा है ना, उसकी वजह से ये सारा हिस्सा छोटा पड़ा है, उसकी वजह से
टेल तक खिंचाव भी जाता है ऊपर तक। इसको सबसे पहले अलाइन कर लेते हैं। सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे। ये देखिए अभी ये बराबर है, इक्वल। बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ढीला छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ये वाला ऊंचा, ये नीचा। इसको गर्दन के पीछे लाएंगे एक हाथ को। कोहनी को नीचे लाएंगे, खोलेंगे इसको थोड़ा सा। अब नीचे लाएंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे। एक बार और। दोनों को पास लाएंगे और पास लाएंगे। दोनों को बाहर खोलेंगे मैम, बाहर खोलेंगे। एक बार और बाहर खोलेंगे, यहां से बाहर खोलेंगे और दोनों पैर खोलेंगे, बाहर बाहर खोलेंगे और बाहर खोलेंगे और बाहर खोलेंगे। धीरे धीरे उल्टा लेट जाए। वी आर टॉकिंग अबाउट टेल बोन। देखिए टेल बोन की जो बात कर रहे हैं, ये यहाँ से, ये जो हड्डी यहाँ सबसे लास्ट में है, इसको हम पूंछ की हड्डी बोलते हैं। ये यहाँ पे मैडम की यहाँ से हुक बन गई है, ऐसे शिफ्ट हो गई है, इस तरह घूम गई है आगे। कई बार क्या होता है, इस जगह कोई टक्कर लग जाती है, यहाँ कोई टक्कर लगेगी, यहाँ लगेगी, हम गिरेंगे, फिसलेंगे, या कोई जर्क लगेगा, किसी गाड़ी में चलने पे कोई जर्क लगने पे ये टक्कर हमें यहाँ पड़ जाती है। और टक्कर पड़ने पे क्या होता है, इस जगह पे दर्द होना शुरू होता है। देखिए ये वाला, यहाँ दर्द आना शुरू होता है। इस दर्द से यहाँ इन्फ्लामेशन, स्वेलिंग बन जाती है। यहाँ नीचे जो हम देख रहे हैं कॉक्सियोजेनियल लिगामेंट है, ये वाला देखिए आप। इसको क्या हम दो मेथड से ठीक करते हैं। एक, हम इसको सेक्रम को ऊपर की तरफ धकेलेंगे ताकि ये लोड नीचे से कम हो जाए। दूसरा जो तरीका है वो हम रेक्टम के थ्रू जाते हैं। रेक्टम के थ्रू, 2 फिंगर के थ्रू कायरोप्रैक्टर वहां तक पहुंच के, देखिए हम यहाँ पहुंचता है कायरोप्रैक्टर, ये यहाँ गए और यहाँ जाके रेक्टम से इसको ग्रुप हुक बनाया और हुक बना के हम इसको वापस, ये इसको आप अंदर से समझने की कोशिश कीजिए। इसको हम यहाँ से ये मूवमेंट करते हैं ताकि ये देखिए, ये हम यहाँ देख रहे हैं, ये ऐसे घूम गया। अब इसको हम यहाँ गए और हम इसको ये पुल करके लेके आ गए। तो ये जो ये यहाँ, इसकी पोजीशन को चेंज कर देने पे अब जब आदमी वापस वहां बैठेगा तो वो उसको टच नहीं करेगा, और टच नहीं करने से इस जगह इन्फ्लामेशन, पेन और स्वेलिंग वो सब नहीं आएगा। सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स, यस, छोड़ेंगे, सांस लेंगे। ये सेक्रम है, हम सेक्रम को आगे की तरफ धकेल रहे, छोड़ दीजिए, यस, सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, न्यूट्रल करेंगे हाथ को, दोनों को यहाँ, सांस लेंगे,
छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़े, करवट धीरे धीरे इस तरफ ले लीजिए, सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, डिकम्प्रेस, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, नाभि जो है ना, नाभि जब इम्बैलेंस होगी तो भी ऊपर गर्दन में आपको खिंचाव, ये देखिए ये यहाँ से इस तरफ है, यहाँ है, ये दर्द हो रहा है, इधर दुख रहा है, इसको ठीक कर लेते हैं हम। दोनों पैर मोड़ेंगे एक साथ में, लंबा करेंगे दोनों पैर मोड़ेंगे, लंबा करेंगे, मोड़ेंगे दोनों पैर, लंबा करेंगे, रिलैक्स, मोड़ेंगे, लंबा करेंगे, रिलैक्स, मोड़ेंगे, बस मोड़ के रखेंगे, दोनों पैरों को खोलेंगे बाहर, हाँ खोलेंगे, पास लाएंगे, खोलेंगे, पास लाएंगे, खोलेंगे, पास लाएंगे, सांस में सांस लेंगे, छोड़ेंगे, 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 सांस लेंगे। इसको विसरल ऑस्टियोपैथी कहते हैं ना, सारे ऑर्गन्स को हम धीरे धीरे रिलीज कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ जो है ना, इस जगह यहाँ गैस चढ़ जाती है, देखिए ऊपर ये गैस चढ़ के फिर ऊपर तक जाके वो चक्कर आना, सर्वाइकल इश्यूज बना देती है, देखिए ये। अब देखिए, हाथ दीजिए, अंगूठा डालिए, दबा के देखिए, अभी अपनी जगह पे ब्लिंक कर रही है, ये देखिए, ये अभी ये यहाँ ब्लिंक कर रही है, ढीला छोड़ेंगे, बिल्कुल दर्द कम हो जाएगा, ये देखिए अभी बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, पैर लंबे कर लेंगे दोनों, अब दर्द कम है यहाँ, ठीक है। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ये थ्रस्ट और द क्रैक, अभी देखिए, अभी अपनी जगह पे बैठिए, उधर करवट लेके आप, नहीं छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे, लूज कर, यहाँ से लूज कर, ये ट्रस्टेड, छोड़ेंगे, लूज कर, यहाँ से ढीला छोड़ेंगे, यस, सांस लेंगे, यस, वॉक करिए, एक बार ये वाला ले लेता हूँ, हाथ खोलेंगे आपके, रुकिए, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक करेंगे, कौन चिपका लेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बस, चलिए, बस ये जगह